इसको मैं यहाँ पे नहीं रहने दूँगा। ये देखें जी, वो चली गई। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो इस लाल बटन को दबा लेने से आप इसको सब्सक्राइब कर सकते हैं और साथ बने बेल आइकन को लाजमी प्रेस करें ताकि आपको वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, जैसे कि आप लोगों ने टाइटल में देख लिया है खूनी मादी के बारे में। ये जो आपको नज़र आ रही है ये खूनी मादी है। इसकी ज़रा चोंच देखें आप गौर से, इसकी चोंच पे खून लगा हुआ है और इसने सारे चिक्स मार दिए यहाँ पे। एनीवे, ऐसी मादी का सिर्फ एक ही हल होता है कि इस ऐसी मादी को यहाँ से निकाल दिया जाए। और मैं आपको एक मटकी दिखाता हूँ जिसमें एक बच्चा था और ये उसको भी मारने की कोशिश कर रही थी, लेकिन मैंने एंड टाइम पे देख लिया। अभी मैं आपको दिखाता हूँ कि नीचे क्या हो रहा है। मतलब इसने 2 बच्चे मार दिए, 2 भी जिंदा है और मतलब 4-5 बच्चों का नुकसान हो गया। ये मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखें, ये 2 बच्चे जो हैं ये इसने मार दिए हुए हैं और ये एक बच्चा जो है ये मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखें जी, ये देखें, इसका सर जो है वो बिल्कुल ज़ख्मी हो चुका है और ये अच्छा भला बड़ा हो चुका था। और एक बच्चा ये है, ये देखें, ये भी ज़ख्मी हुआ है। अब इस मादी को मुझे फौरी तौर पे निकालना पड़ेगा और मैं आपको एक और बच्चा दिखाता हूँ। ये देखें, इसके अंदर एक ये बच्चा बैठा है, उसने इसको भी ये मार रही थी। मैं आपको पकड़ के दिखाता हूँ। ये देखें इसका क्या हाल हुआ है, सारा खून हो चुका है। मतलब बुरी तरह से इसने बच्चों को ज़ख्मी कर दिया है और पता नहीं अब ये बचते भी हैं कि नहीं, लेकिन इनको मुझे हैंड फीड पे लेना पड़ेगा। और एक बच्चा जो है वो इस मटकी में था और उस मादी ने ये भी मार दिया है। उसने उठा के बाहर फेंक दिया, उसकी पता नहीं क्या आई थी, लेकिन वो छोटा था। अब इस मटकी में कोई बच्चा नहीं है, यानी इसने सारा का सारा मेरा क्लच ख़राब कर दिया है। तो ये मादी जो है, ये जो आप देख रहे हैं, ये मुख्तलिफ मटकियों में जाती है, अंडे तोड़ देती है, बच्चे मार देती है। तो ऐसी मादी का सिर्फ एक इलाज है कि इसको यहाँ से निकाल दिया जाए। तो इसको मैं अभी निकाल देता हूँ यहाँ से, क्योंकि अब मैं मज़ीद इसको यहाँ पे नहीं रहने दूँगा। और ये बच्चे जो हैं इनको मैं हैंड फीड पे ले आता हूँ। तो आप लोगों को ये दिखाने का सिर्फ ये मकसद था कि आप लोगों के पास भी कोई ऐसी मादी हो, उसको फौरी तौर पे आप लोग अपनी कॉलोनी से या एरिया से जहाँ पे भी ये है उसको निकाल दें, उसको उड़ा दें, उसको सेल कर दें, जो भी करें। ऐसी मादी को आप लोगों ने कॉलोनी में किसी तौर नहीं रखना। इससे पहले भी बच्चे इसी तरह से बाहर निकले थे, उनको बाहर फेंका गया। मुझे नहीं पता था कि ये बच्चे किसने फेंके, लेकिन ये जो मादी आप लोगों को नज़र आ रही है, इसने ये बच्चे फेंके थे। ये देखें, अब ये मादी इस मटकी में घुस गई है। इसका कोई पता नहीं होता है, कभी किसी मटकी में घुसती है, कभी किसी मटकी में, ये चेक करती रहती है। अब ये देखें, जिसमें भी मैंने आपको बच्चा दिखाया उस मटकी के सामने है। जब मैंने इसको देखा था ये इस मटकी के अंदर थी और बच्चे को बुरी तरह से मार रही थी और बच्चा भी बुरी तरह से ज़ख्मी है। और मेरा ख्याल है अब इसकी माँ भी इसको फीड नहीं करवाएगी, वो भी मटकी छोड़ चुकी है। तो इस एक मादी ने पूरे जो कॉलोनी है उसमें दंगल मचाया हुआ था। मतलब बहुत ही ये ख़तरनाक मादी है। ये देखें, इसका मैं एक दफ़ा इस मादी का क्लोज़अप लेता हूँ। ये देखें, इसकी चोंच गौर से देखें, इसकी चोंच पे आपको खून नज़र आएगा और पर भी नज़र आएंगे। ये देखें, ये आपको नज़र आ रहा होगा। तो ये हुआ जनाब आज, और मेरा जितना क्लच था इस सीज़न का, मतलब ये जो फर्स्ट मंथ का क्लच था वो सारा ख़राब हो चुका है। तो मतलब एक भी बच्चा इसने नहीं छोड़ा है, तो इसलिए अब इसको निकालना बहुत ज़रूरी हो गया है। तो चलें, कोई मसला नहीं, कॉलोनी में ये होता रहता है, इसलिए मैं कॉलोनी के थोड़ा अगेंस्ट भी हूँ। और इस कॉलोनी में से कुछ बर्ड्स भी मैं सेल करने वाला हूँ। ये मादी मैं सेल नहीं करूँगा, इसको मैं उड़ा दूँगा या तो ये इनमें से कुछ बर्ड्स मैंने सेल करने हैं, तो इंशाल्लाह बहुत जल्द सेल करूँगा। और आप लोग मुझसे उसके बाद कांटेक्ट भी कर सकते हैं। जब सेल करने होगा मैं इंशाल्लाह आप लोगों को ज़रूर बताऊँगा। ये देखें, ये बुरी तरह से मार रही है इनको और ये मुझे अब इसको पकड़ना पड़ेगा। ये मटकी में किसी को भी नहीं रहने दे रही। इसको मुझे पकड़ना पड़ेगा, मेरे पास नेट नहीं है, लेकिन इसको मैं पकड़ूंगा हर हाल में। ये देखें जी, इस मादी को मैंने पकड़ लिया है और ये गौर से देखें। अब आपको दिखाता हूँ करीब से, इसको देखें कितना खून लगा हुआ है और ये बहुत बुरी तरह से काटने की कोशिश भी कर रही है।
तो अब मैंने डिसाइड ये किया कि इसको मैं उड़ा दूँगा, मैं इसको मार्केट में भी नहीं दूँगा ताकि किसी का भी नुकसान ना हो। तो आप लोगों के सामने उड़ाता हूँ इसको मैं। तो ये देखें जी, ये मादी सबसे ज़्यादा ख़तरनाक खूनी मादी, और जैसे ही मैंने ये बच्चे जो हैं दोबारा से चेक करने के लिए अंदर रखी है, फ़ौरी मटकी में गई और उनको मारना शुरू कर दिया। और आप लोगों ने मटकी में देखा कि वो किस बुरी तरह से मार रही थी। तो ऐसी मादी को कोशिश करें कि आप रिलीज़ कर दें। अब इसके साथ जो भी होता है उसकी मुझे परवाह नहीं है, क्योंकि मुझे इस कॉलोनी में बाकी आने वाले बच्चों को बचाना है। इसने सारा का सारा क्लच ख़राब कर दिया है, और अब देखता हूँ मैं आगे क्या करता हूँ। लेकिन इसको मैं आप लोगों के सामने रिलीज़ करता हूँ। ये देखें, इसको मैं रिलीज़ करने लगा हूँ। ये देखें, इसको मैं यहाँ पर नहीं रहने दूँगा। ये देखें जी, वो चली गई वो मादी। तो अब बच्चे सेफ़ हैं, मादी को मैं रिलीज़ कर चुका हूँ, और उम्मीद है कि आप लोगों को मेरा ये स्टेप पसंद आया होगा मादी को रिलीज़ करने का, क्योंकि मैं नहीं चाहता था कि किसी भी सूरत में मज़ीद कोई प्रॉब्लम हो। क्योंकि जितने भी बच्चे थे, मैं आपको दिखाता हूँ, ये जो सामने आपको ये ब्लू मादी नज़र आ रही है, ये लेफ़्ट साइड पे, ये इसकी वेंट फिर स्वेल हो गई है। इसका मैंने बच्चा उठा के इस मटकी में रखा था, उसने इसके बच्चे फेंक दिए। इधर जो मादी थी उसके भी फेंक दिए। यहाँ पे 2 मादियों ने अंडे दिए हुए थे, उनके बच्चे निकले थे, उनके भी फेंक दिए। मतलब इसने सारे बच्चे फेंक दिए, और मुझे कुछ समझ नहीं आ रही थी कि ये आखिरकार कौन रहा है। तो आज बाई चांस मैं ऊपर आया और मेरे हाथ में ये मादी आ गई, मुझे पता लग गया और मैंने इसको रिलीज़ कर दिया। तो वंस अगेन आप लोगों से फिर यही कहूँगा कि ऐसी मादी जो है, अगर कोई भी आपके घर ये लेने आए, ऐसी कोई मतलब अगर कोई भी आपके घर में कुछ परचेज़ करने आए, आपने किसी सूरत उसको गलत चीज़ नहीं देनी। ये आप लोगों के सामने मैंने रिलीज़ कर दिया है, मैंने उसको छोड़ दिया, आज़ाद कर दिया है, मैं वो किसी को भी नहीं देने जा रहा। और ये जो है, इनमें से कुछ बर्ड मैं सेल करूँगा इंशाल्लाह बहुत जल्द, और आप लोगों को नंबर भी दूँगा, आप लोग मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। बाकी सब बर्ड्स ठीक हैं, कोई बीच में ऐसा नहीं है। और साथ आप लोगों को ये भी बता दूँ कि ये जो बॉक्स है सामने, इसमें भी मादी ने अंडे दे दिए। जो टफ्टेड मादी है उसने अंडे दे दिए, मैंने अभी चेक किए हैं। इंशाल्लाह ये मज़ीद दे देगी, आप लोगों को फिर दिखाऊंगा। और अब इस टाइम बाकी इनके अलावा सारी मादियाँ फारिग हो गई हैं, क्योंकि उन्होंने बच्चे निकाल दिए हुए थे, और सारे बच्चे जो है वो मर चुके हैं। सिर्फ 3 बच्चे ज़िंदा हैं, उनमें से भी मुझे नहीं पता अब कौन से ज़िंदा रहते हैं और कौन से नहीं रहते। एनीवे उनको मैंने मटकी में रख दिया है, अब देखते हैं क्या होता है। और इनको मैं अभी थोड़ी देर में जो है वो हैंड फीड पर ले आऊँगा। तो आप लोगों को अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।